एक कबूतर ट्रेन की पटरी पर एक आम का पौधा लगाता है और उसे पानी देता है। धीरे धीरे आम का पेड़ बड़ा होने लगता है और कबूतर आम खाता है और उस पटरी पर एक ट्रेन आ रही होती है। कबूतर ट्रेन को रोकने की बहुत कोशिश करता है। ट्रेन की पेड़ के साथ टक्कर हो जाती है और पेड़ टूट जाता है। अगले दिन उसी पेड़ में से एक छोटा सा पौधा उगने लगता है और कबूतर जोर जोर से रोता है। फिर भी आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।